औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम मोहम्मद आसिफ शाह। नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है खुश्क और तर खांसी। ये नुस्खा जो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा इसको अक्सीर दमा भी कहते हैं। अक्सीर दमा इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि ये नुस्खा जो है दमे पे भी काम करता है, दमे के लिए भी बहुत ज़बरदस्त है। नाज़रीन, दमा जो है जिसको अस्थमा भी कहते हैं उसके लिए ये नुस्खा बहुत ही तीर बहादुर नुस्खा है। आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, दमा क्यों होता है, इसकी क्या वजूहत हैं, खुश्क तार खांसी के बारे में, और ये नुस्खा जो है इसके अज्जा के बारे में आपको बताऊंगा, इसके बनाने का तरीका बताऊंगा। आपने जो वीडियो मुकम्मल देखनी है ताकि आपको अज्जा का भी पता चल सके और दमे के बारे में भी आपको पता चल सके कि दमा किस वजह से होता है। नाज़रीन, दमा जो है जिसको अस्थमा कहते हैं, दमे में जो खांसी होती है ये खुश्क होती है। खुश्क खांसी में जो मरीज है वो खांसता ही चला जाता है और गला जो है ये दर्द करने लग जाता है, सांस जो चढ़ जाता है। सांस क्यों चढ़ जाता है? क्योंकि सांस की जो नालियां हैं इनमें जो है वो या इन्फेक्शन आ जाती है या सोजश हो जाती है या कोई ना कोई मसला हो जाता है जिसकी वजह से जो सांस की नालियां जो है वो तंग हो जाती है। नाज़रीन, वैसे तो दमे की कई अक़साम है, इसकी सबसे अहम वजह है वो है खुश्क खांसी। खुश्क खांसी की वजह से दमा बन जाता है। जब ये थोड़ी थोड़ी होती रहती है, इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते या इसका इलाज नहीं कर सकते या ये ख़त्म नहीं होती, बेहतियाती इस्तेमाल करते हैं, लापरवाही करते हैं, तो ये खांसी जो है खुश्क ये बाद में दमा की सूरत इख्तियार कर जाती है। उसके बाद इसके अलावा जो इसकी और वजूहत है वो है इसकी एलर्जी। किसी भी चीज़ की एलर्जी, फूड की एलर्जी, पोलन एलर्जी हो गई, डस्ट एलर्जी हो गई, इन्वायरमेंटल एलर्जी हो गई, या इसके अलावा स्मोक की एलर्जी। स्मोक जो है ये भी डायरेक्ट जो है वो सांस की नाली में जाकर पार्टिकल्स बैठ जाते हैं, इन्फेक्शन पैदा कर देते हैं जिसकी वजह से सांस लेना मुश्किल हो जाता है। और स्मोक इतनी खतरनाक है कि ये इसका जो असर है वो आंखों पे भी होता है, आंखों में जलन पैदा हो जाती है, सांस लेना मुश्किल हो जाता है, सांस की तंगी पैदा हो जाती है। नाज़रीन, अगर जो ऑलरेडी दमे का मरीज है उसको चाहिए कि चेहरे पे मास्क रखे या कोई कपड़ा वगैरह लपेट ले ताकि जो सांस लेने में परेशानी ना हो, कोई पार्टिकल्स या कोई डस्ट या कोई भी स्मोक या कोई चीज़ जो है वो, इन चीज़ों पे अगर ये बंदा कंट्रोल करेगा तो इंशाल्लाह सांस के मसला जो है ये नहीं बनेगा, दमे पे भी कंट्रोल हो जाएगा। आज ये नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करूँगा, नहायत ही आसान नुस्खा है, बहुत ही अक्सीर नुस्खा है। इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह दमे का मसला ख़त्म हो जाएगा, सांस की नाली की तंगी वगैरह ठीक हो जाएगी। ब्रोंकाइटिस का मसला है, ब्रोंकाइटिस में इन्फेक्शन या सोजश आ गई है जो वो भी ठीक हो जाएगी। उसके अलावा सांस की तंगी, सांस की नालियों में खुश्की पैदा हो गई है या खुश्क खांसी है या इसके अलावा फेफड़ों में इन्फेक्शन है या सोजश है, तो इंशाल्लाह चंद दिनों में ही सोजश भी ठीक हो जाएगी, इन्फेक्शन भी खत्म हो जाएगी। नाज़रीन, ये नुस्खा इस्तेमाल करने से चाहे 20 साल का पुराना दमा भी है वो भी ठीक हो जाएगा, सांस की तंगी वो भी ठीक हो जाएगी, नालियों की इन्फेक्शन, सोजश वगैरह, ब्रोंकाइटिस का मसला ये भी ठीक हो जाएगा। ये नुस्खा इस्तेमाल करने से सांस की तंगी खत्म करके फौरन जो है वो आराम सुकून पहुंचा देगा। आज नुस्खे की तरफ चलते हैं। इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, आप हमारा चैनल लाइक और शेयर जरूर करें, और हमारे नए दोस्त हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक लाजमी कर दें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। नाज़रीन, नुस्खे के अज्जा नोट कर लें। पत्थर का कोयला आपने लेना है, ये आपको पंसार की दुकान से मिल जाएगा। और दूसरी जो चीज़ है वो है शुगर ऑफ मिल्क, ये भी आपको पंसार की दुकान से बआसानी मिल जाएगा। ये आपने दो चीज़ें लेनी है, बराबर वजन लेनी है, 10-10 ग्राम ले लें, 20-20 ग्राम बराबर वजन ही आपने इस्तेमाल करनी है। आपने इनको क्या करना है, जो पत्थर का कोयला है उसको आपने बारीक पीस लेना है, ग्राइंड कर लेना है, रिफाइंड ग्राइंड करना है, बहुत बारीक रिफाइंड ग्राइंड करना है। उसके बाद जो शुगर और मिल्क है ये तो ऑलरेडी ग्राइंड होती है, आपने इसमें इनको मिक्स कर लेना है और अच्छी तरह से यकजान कर लेना है, अच्छी तरह से मिक्स करके अपनी बात महफूज कर लें। तरीका इस्तेमाल इसका ये है कि आपने सिर्फ एक रत्ती लेनी है मक्खन में मिलाकर, थोड़ा सा मक्खन ले लें, 1 चम्मच या 2 चम्मच मक्खन ले लें, उसमें आपने सिर्फ एक रत्ती जो है ये जो दवाई आपने बनाई है इसको आपने अच्छी तरह से मक्खन में डाल के मिक्स करना है और ये मक्खन आपने खा लेना है। सुबह शाम 2 टाइम आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह दमे का मसला खत्म हो जाएगा, खुश्क खांसी भी खत्म हो जाएगी, सांस की नालियों की तंगी ठीक हो जाएगी, ब्रोंकाइटिस का मसला है, इन्फेक्शन, सोजश वगैरह है, जो भी फेफड़ों में मसला है, फेफड़ों में इन्फेक्शन, सोजश वगैरह, ये सब कुछ ठीक हो जाएगा और इंशाल्लाह सांस भी
खुल के आएगा, सांस लेने में सुकून पैदा होगा। मगर आपने जो एहतियात मैंने आपको बताई है, अगर आप पुराना दम है तो आप अपने नाक पे, चेहरे पे आप मास्क लाजमी इस्तेमाल करें। डस्ट का मौसम है तो आप डस्ट से परहेज करें, स्मोक का मौसम है तो स्मोक से परहेज करें। इंशाल्लाह जो दमे का मसला है, खुश्क खांसी का मसला है, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नाज़रीन, बहुत अच्छा उसका आपके साथ शेयर किया है। इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह।